Hello students, today's chapter is Deep Water, written by William Douglas. This chapter is taken from Of Man and Mountain by William Douglas, a leading advocate of individual rights and justice in the court of USA. It reveals how, as a young boy, he nearly drowned in a swimming pool. He talks about his fear of water and thereafter how he finally overcomes it through strong determination and willpower. यानी विलियम डगलस जब बच्चा था तो उसके साथ दो बार ऐसी दुर्घटनाएं हुई जिससे कि उसको पानी से बहुत भय लगने लगा, लेकिन अपनी दृढ़ इच्छा शक्ति से और अपने दृढ़ संकल्प से उसने उस डर पर जीत हासिल करी और एक अच्छा स्विमर वो बना. विलियम डगलस recalls a horrific incident that happened to him when he was 10 or 11 years old. He had decided to learn swimming and the YMCA pool gave him the opportunity as it was safe. Douglas' mother recommended that he should learn swimming at the YMCA swimming pool because it was safe, being only 2 or 3 feet deep at the shallow end with a gradual drop to 9 feet at the other end. In contrast, the Yakima River was quite deep and several cases of drowning in it had been reported. तो उसकी माँ ने भी, डगलस की माँ ने भी उसको स्विमिंग पूल में ही, YMCA स्विमिंग पूल पे स्विमिंग करने के लिए कहा, क्योंकि जो याकिमा रिवर थी वो बहुत खतरनाक थी और उसमें बहुत से डूबने वाले केस हुए थे. फर्स्ट फ्राइटनिंग इंसिडेंट, यानी डगलस के साथ पहला जो दुर्घटना हुई वो क्या थी. विलियम डगलस डेवलप्ड एन एवर्जन टू वाटर एट द एज ऑफ 2 or 3 व्हेन हिज फादर टुक हिम टू द बीच इन कैलिफोर्निया. जब उसके पापा उसको कैलिफोर्निया में समुद्र तट पर ले गए तो उसके साथ एक दुर्घटना हुई. द वेव्स नॉक्ड हिम डाउन एंड स्वेप्ट ओवर हिम. ही वॉज बरीड इन वॉटर. ही वॉज ब्रेथलेस. He was terrified by the strong force of the waves, but his father had only love. तो एक बार जब बच्चा था तो उसके पापा जब बीच पे उसको ले गए तो वो गिर गया नीचे और पानी की लहरें उसके ऊपर से चलने लगी. उसके पापा तो केवल हंसे, लेकिन उस बच्चे के, एक 3-4 साल के बच्चे के दिमाग में पानी से भय बैठ गया. The misadventure, second frightening incident, दूसरी दुर्घटना उसके साथ क्या हुई. The introduction to the pool revived Douglas' unpleasant memories and his childhood fear. अब उसके साथ जब ये दूसरी घटना हुई तो उसके बचपन का पहला वाला डर भी उसको रिवाइव हो गया. Still he tried to learn swimming by imitating the other boys. लेकिन इसके बावजूद भी दूसरे बच्चों को देखकर उसने सीखने की कोशिश करी. He was just beginning to feel at ease in the water when a mishap occurred. He went to the pool one day and found that no one else was there. He was timid about going in alone, so he sat on the side of the pool to wait for others. Just then, a big bully came. He was quite muscular. He picked up Douglas and threw him into the deep end of the pool. Douglas landed in the sitting position, swallowed water and went at once टू द बॉटम. तो हुआ क्या कि वो अकेला था, पूल पर पहुंचा, स्विमिंग पूल पे, तरण ताल पे, तो कोई और अभी बच्चा वहां पर नहीं आया था, तो अकेले पानी में उतरने में उसको डर लगा तो वो और बच्चों का इंतजार करते हुए किनारे पे बैठ गया. तभी एक दबंग टाइप का लड़का आया और खेल खेल में ही उसने बैठी वाली पोजिशन में ही डगलस को उठाया और पानी के स्विमिंग पूल के गहरे वाले तले में, जो गहरा वाला साइड था, वहां पर उसको ऐसे गिरा दिया और वो बैठी इस पोजीशन में ही पानी स्विमिंग पूल के तले पर पहुंच गया. When Douglas was thrown into the pool, he was very much scared. जब वो पानी में फेंका गया उसको तो वो बहुत ज्यादा डर गया. But he did not lose his mind. He planned that he would make a big jump when his feet would touch the bottom. Thus he would come to the surface. Unfortunately, the plan failed. Douglas panicked and started suffocating. He felt that he would die and became unconscious. The fight for survival is lost.
although he was saved, but he developed aversion to water. तो उसको ये लगा कि अभी वो घबरा तो बहुत गया था, लेकिन उसके दिमाग में उसने ये योजना बनाई कि जैसे ही मैं तली पे पहुंचूंगा मैं जोर का धक्का मारूंगा जिससे मैं ऊपर को आ जाऊंगा। लेकिन उसका ये योजना सफल नहीं हो पाई और वो बिल्कुल उसकी ब्रेथलेस हो गया, उसकी सांस उखड़ने लगी और वो बेहोश हो गया। तो यद्यपि उस बार भी उसको बचा तो लिया गया, लेकिन पानी से उसका भय हमेशा के लिए बरकरार हो गया। द टेरर डिस्ट्रॉयड डगलस सोशल लाइफ। तो इस प्रकार डगलस की जो एक सामाजिक जिंदगी थी वो बिल्कुल बर्बाद हो गई। वेन एवर ही वेंट नियर वाटर द टेरर दैट हैड सीज्ड हिम इन द पूल वुड रिटर्न टू हॉन्ट हिम, द फियर पैरालाइज्ड हिम। जब कभी भी वो पानी के नज़दीक जाता तो उसको पुराना पानी से जो उसका पुराना भय उसके दिल में बैठ गया था वो उसको फिर से जकड़ लेता। दिस हैंडीकैप स्टेड विद हिम एज ईयर्स रोल्ड बाय, इट रियोन्ड हिज फिशिंग ट्रिप and deprived him of the joy of canoeing, boating and swimming. He tried his best to overcome this fear but failed. तो पानी के जो भी स्पोर्ट्स होते हैं, फिशिंग है, कैनोइंग है, स्विमिंग है, वो हर किसी से घबराने लगा और बहुत ज़्यादा उसे कोशिश करी कि मैं इसे पार पा जाऊँ, ओवरकम हो जाऊँ, लेकिन वो असफल हुआ। Afterward, to overcome his fear, Douglas decided to get an instructor. आखिर में डगलस ने ये डिसाइड किया कि मैं स्विमिंग सीखने के लिए एक प्रशिक्षक रखता हूँ। The instructor made him practice 5 days a week. He put a belt around Douglas with a long rope attached to it. He taught Douglas how to inhale above the water and exhale underwater. It took him 3 months to get over this fear. Thus, piece by piece, bit by bit, he built a swimmer out of Douglas. तो इंस्ट्रक्टर ने उसको सिखाया कि कैसे आप पानी के अंदर, पानी से जब ऊपर होंगे तो सांस लेंगे, पानी के अंदर उसको आप छोड़ेंगे। तो इस प्रकार धीरे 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 उसने डगलस को एक अच्छा स्विमर बनाया। Douglas was still not satisfied. लेकिन अभी भी Douglas satisfied नहीं हुआ था. So he went to Lake Wentworth in New Hampshire and swam 2 miles across the lake. He also went to the warm lake. He swam to the other shore and back. Douglas had conquered his fear of water. He was thrilled with joy as he had conquered his fear of water. The experience had a deep meaning for him. डगलस बहुत ज़्यादा खुश हो गया क्योंकि उसने पानी से जो उसका भय था उस पर जीत हासिल कर ली। ये जीत उसके लिए बहुत मायने रखती थी। डगलस एक्सप्लेन्स, इन डेथ देयर इज पीस, देयर इज टेरर ओनली इन द फियर ऑफ डेथ। डगलस कहता है मृत्यु में तो बहुत शांति है, केवल मृत्यु का एहसास भयानक है। Here Douglas quotes President Roosevelt saying, "All we have to fear is fear itself." यहाँ पर प्रेसिडेंट रूजवेल्ट की एक बात को वो कोट करता है कि हमें डरना केवल भय से चाहिए। बिकॉज ही हैड एक्सपीरियंस डेथ एंड द टेरर दैट इट कुड प्रोड्यूस हिज विल टू लिव सम हाउ ग्रो इन इंटेंसिटी। तो चूंकि डगलस ने मृत्यु का एहसास भी किया था और मृत्यु के आने के भय का भी एहसास किया था, तो इसलिए उसकी जीने की इच्छा और भी प्रबल हो गई। This chapter, Deep Water, is the best example of strong determination, willpower and hard practice. ये chapter, Deep Water, दृढ़ इच्छा शक्ति, संकल्प और कठिन परिश्रम का एक बहुत अच्छा उदाहरण है। This brings us to the end of the chapter. Keep practicing, keep learning. Thank you.